हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने आए बिलाल के अनमोल शौक देखने के लिए। ये देखिए, ये भैंसे, मेंढी और गाय वगैरह। और भैंसा, ये देखिए, और एक सफ़ेद घोड़ा। और दूर दूर से लोग देखने आते हैं और बच्चे खुश हो जाते हैं। और अगर आप लोग को ये ऐसे खूबसूरत जानवर देखने हैं तो आप लोग आ जाइए कराची अनलू सोसाइटी ब्लॉक 19।